चलो आज मैं आपको एक राज की बात बताती हूँ जो कि 99% लोगों को पता नहीं होगी कि अगर आप घी में थोड़ा सा नमक और 4-5 बर्फ के गोले यानी कि आइस क्यूब डालकर उसे अच्छे से फेंट ले जब तक कि आपके हाथों में दर्द ना होने लगे। और आपको इसे तब तक फेंटते रहना है ना जब तक ये मिक्सचर लिक्विड से सॉलिड में कन्वर्ट ना हो। जैसे ये थोड़ा सा सख्त हो जाए इसके बाद इसमें बची हुई बर्फ के गोले निकाल लेनी है और इस तरह आप 1 मिनट के अंदर ही घर बैठे बैठे ना घी को बटर में कन्वर्ट कर सकते। तो है ना ये एकदम राज की बात। अगर आपको ये बात अभी पता चली हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।